तो शाम का टाइम हो गया था और लड्डू देख रहा था कार्टून। फिर मैं आ गई किचन में कुछ शाम के लिए स्नैक्स बनाने के लिए। तभी मुझे याद आया कि फ्रिज में एक कॉर्न बना पड़ा हुआ था। फिर मैंने फटाफट से कार्टून देखते देखते उसको पील कर लिया। अच्छा, आप लोग बताना किसको किसको कार्टून देखना पसंद है। मैं तो अभी भी देखती हूँ। फिर उसको कुकर में डाल के एक सीटी लगा लिया और फिर कढ़ाई ले ली और उसमें डाला एक बटर, ज़ीरा, हींग और बारीक कटा प्याज और हरी मिर्च, और जो हमने बॉईल की हुई थी जो कॉर्न बॉईल किया हुआ था उसको मिक्स कर दिया। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करना था। उसके बाद मैंने उसमें थोड़े से मसाले ऐड किए। मसाले इन द सेंस कि थोड़े से गरम मसाले और नमक, बस इतना ही। और ये हमारा बहुत ही टेस्टी और इजी सा शाम का स्नैक्स हो गया है रेडी। आप एक बार ट्राई करके देखना। और इनका आज वर्क फ्रॉम होम चल रहा था तो मैंने ले जाके हस्बैंड को दिया और फिर मैं खुद खाई और ट्रस्ट में बहुत अच्छा लगता है। तो कैसा लगा व्लॉग बता।